फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि रियासत हर साल कीमती जानों और इमलाक के नुकसान की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। इस मौके पर उन्होंने सैलाब मुतासरीन की मुकम्मल बहाली और दोबारा आबादकारी में ताउन की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि आवाम को बार बार आने वाले सैलाब की तबाहकारियों से महफूज रखने के लिए तमाम जरूरी इकदाम और बुनियादी ढांचे की तरक्की नागजीर है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कसूर सेक्टर और जलालपुर पीलवाला मुल्तान में कायम फ्लड रिलीफ कैंपस का दौरा किया, जहां उन्होंने सैलाब की ताज़ा तरीन सूरत हाल और जारी इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। इस मौका पर चीफ सेक्रेटरी पंजाब और सिविल इंतजामिया के दीगर आला अहकाम भी इनके हमरा मौजूद थे। आर्मी चीफ को मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने कहा है कि अवाम दोस्त तरक्की और अच्छी तर्ज हुक्मरानी ही वो इकदाम है जिनसे मुतासरीन की मुश्किलात को कम किया जा सकता है। उन्होंने सिविल और फौजी अदारों के बाहमी ताउन की अहमियत को उजागर किया और अवामी फलाह बहबूद के लिए किए जाने वाले तमाम इकदामात की मुकम्मल हमायत के गैर मुंतजिल अज़्म का अदा किया। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने उन महफूज मकामात पर भी मुतासरीन से मुलाकातें की जहां उन्हें मुंतकिल किया गया था। आर्मी चीफ ने मुतासरा खानदानों को यकीन दिलाया कि उनकी बहाली और दोबारा आबादकारी के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने रिलीफ ऑपरेशन में मसरूफ फौजी जवानों, रेस्क्यू 1122 के एहलकारों और पुलिस अफसरान से भी मुलाकातें की और मुश्किल तरीन हालात में कौम की खिदमत के जज्बे पर उनकी हौसला अफजाई की। फील्ड मार्शल ने वाज़ेह किया है कि सैलाब जैसे चैलेंजेस से निपटने के लिए रियासत को मजबूत हिकमत अमली अपनाना होगी ताकि आने वाले बरसों में कीमती जानों और इमलाक को नुकसान से महफूज रखा जा सके।